जदि आपण मानक पाखु मध्ये एई टाइप रो गोटे फ्लैश अलर्ट मेसेज आसी जोटा कि मोबाइल स्क्रीन ऊपर गोटे बीप साउंड सहित आसी थाए तो आपण माने डरंतु नाही। यही अलर्ट मेसेज पठा जाइए सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम ऑफ टेलीकम्युनिकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। बहुत लोक आपको नहीं भयभीत होती कि काले फोन हैक होगला कि अलग कौन होगला बोली। तो देख एटा गोटे प्रकार नेशनल अलर्ट इमरजेंसी सिस्टम जो कौ भी टाइप रो डिजास्टर कि नेचुरल डिजास्टर को आतंकवादी घटना हो ए टाइप रो इमरजेंसी समय रे एही भले अलर्ट मेसेज सब लोकों पाखक एका समय रे पठा जाय परियो। यहाँ को टेस्टिंग करा जाउची ऑलरेडी हमर डेवलप्ड देश गुराकर मध्ये ए टाइप रो सिस्टम अछि तो एतरे किछि डरिबार नाही। एटा हेउची गोटे टेस्टिंग अलर्ट मेसेज।